فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عبس وتولى أن جاءه الأعمى وما يدريك لعله يزكى. وقال النبي صلى الله عليه وسلم لا تحقرن من المعروف شيئا ولو أن تلقى أخاك بوجه طلق أو كما قال عليه الصلاة والسلام. میرے محترم بھائیوں بزرگوں, اللہ تعالیٰ نے کامیاب زندگی گزارنے کے لیے ہمیں حضرت محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی سنتیں عطا فرمائیں. زندگی کے جس شعبے میں ہم حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں کو اختیار کریں گے, ہماری مشکلیں حل ہوتی چلی جائیں گی, ہماری پریشانیاں دور ہوتی چلی جائیں گی. ایک بہت آسان سنت جو ہمارے اختلافات, ہماری لڑائیاں, ہمارے جھگڑے دور کر سکتی ہے, ہمیں عزتیں دلا سکتی ہے, محبتیں دلا سکتی, وہ کیا ہے؟ چہرے کے تأثرات. اس سے متعلق حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتیں کیا ہیں؟ دیکھیے, ایک تو دل ہے, یہ تو نصیب والے ہوتے ہیں جن کو اللہ تعالیٰ خوبصورت دل عطا کر دے. ہم ایک ایسے دور میں ہیں جہاں دل کی محنت پہ کچھ نہیں لگایا جا رہا. اگر میں اپنے آپ سے سوال کروں, میں اپنی روزانہ کی زندگی میں کتنا وقت اپنے دل کو سوارنے کے لیے میں لگاتا ہوں؟ تو ہر ایک اپنے سے سوال کرے. اول تو پتہ ہی نہیں کہ دل سنورتا کن اعمال سے ہے, اس کے لیے ہمیں کیا کرنا ہے. یہ انشاءاللہ کسی اور وقت عرض کروں گا. آج میں یہ عرض کر رہا تھا کہ اگر ہم صرف حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی اس سنت پہ چلیں, مرد چلیں, گھر کی خواتین چلیں, اداروں میں ہم چلیں, ہمارے مسئلے چٹکیوں میں حل ہو جائیں. وہ کیا ہے؟ چہرے کے اچھے تاثرات. اب اس میں آپ کو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی جو قولی تعلیمات ہیں, جو آپ کے ارشادات ہیں, وہ بھی عرض کرتا ہوں, اور جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا مزاج تھا وہ بھی عرض کرتا ہوں. ایک چیز ہمیں یہ ملتی ہے کہ لوگوں سے اس طریقے سے ملنا کہ لوگ خوش ہو جائیں, یہ ہمارے دین ہے. یعنی خندہ پیشانی سے. حدیث میں آتا ہے جو مسلمان بھائی کو خوش کرنے کے لیے اس طرح سے ملتا ہے جس طرح اللہ تعالی کو ملنا پسند ہے. کیا مطلب؟ خندہ پیشانی, ماتھے پہ بل نہ ہو, خندہ پیشانی, تو اللہ تعالی قیامت کے دن اسے خوش کر دیں گے کہ تم نے میرے بندوں کو خوش کیا, میں تمہیں خوش کر دوں. اور یہ ایک حدیث ہمیں ملتی ہے, جو لوگوں سے اس انداز میں ملتا ہے, بے تکلف اس کا رویہ اتنا خوبصورت ہوتا ہے کہ لوگ بھی اس سے ملنا پسند کریں. گھلنے ملنے والا مزاج, لوگ اس سے ملنا پسند کریں, یہ لوگوں سے خوب اللہ کے لیے ملتا ہو. تو حدیث میں آتا ہے الا اخبرکم بمن یحرم علی النار او بمن تحرم علیہ النار کل قریب ہین لین. میں تم کو بتاؤں وہ کون شخص ہے جو آگ پر حرام ہے. ناممکن ہے کہ آگ جہنم میں جائے, آگ اس کے اوپر حرام, وہ آگ کے اوپر حرام. سنو, حضور فرما رہے ہیں, سنو میں بتاتا ہوں, دوزخ کی آگ حرام ہے ہر ایسے شخص پر جو لوگوں سے قریب ہونے والا, نہایت نرم مزاج,
नरम तबीयत का हो। उलमा ने तशरीह की, लोगों से करीब होने वाले का मतलब क्या है? उसकी नरम तबीयत, उसकी खंदा पेशानी, उसकी मुस्कुराहट, उसके अच्छे तासुरात, उसके अच्छे रवैये की वजह से लोग भी ये चाहते हैं कि उससे मिलें। एक बार मिलने के बाद लोगों का भी दिल चाहता है और वो भी लोगों से खूब घुलता मिलता है। फरमाया ये वो लोग हैं कि जहन्नम उन पे हराम। बदमिजाजी, बदमिजाज अपनों में भी अजनबी होता है और खुशमिजाज अजनबी भी उसको अपना बना लेते हैं। खुशमिजाजी ये हमारे नबी की सुन्नत थी, ये हमारा दीन है। आज अल्लाह मुझे भी तौफीक दे, हम सबको तौफीक दे भाई, हमने इन चीजों को गौर नहीं किया। दिलों के अंदर भरा पड़ा हुआ है, ये ऐसा और ये ऐसा और ये ऐसा, इसने ऐसा किया। अब जो कुछ दिल में है वही चेहरों पर है, लिहाजा हर एक को दूसरों, हर एक दूसरे से मुतनफ्फिर है। कम लोग ऐसे हैं जो मरने के बाद अपनी खंदा पेशानी, अपनी मुस्कुराहटों के साथ याद आए। हदीस में आता है ये जो खंदा पेशानी, यानी कितना दीन हमारा प्यारा दीन है, हम इबादत नहीं कर रहे, हम दुनियादारी इसको समझ लें। खंदा पेशानी से मिलकर हम अपनी नेकियों में इजाफा कर सकते हैं। हुजूर ने फरमाया ला तहकिरन मिनल मारूफ शैआ वलौ अन तल्का अखाका बिवजहिन तल्क। किसी नेकी को मामूली मत समझा करो, कोई चीज सवाब से खाली नहीं है। फरमाया और यह भी एक नेकी है कि तुम अपने भाई से खंदा पेशानी से मिलो। खंदा पेशानी, माथे पे बल ना हो। एक जगह हुजूर ने फरमाया कुल्लु मारूफ इन सदका व इन मिनल मारूफ अन तल्का अखाका बिवजह तल्क। हर नेकी सदका है। सदका सिर्फ पैसों का नहीं होता, सदका अच्छे हुस्न सुलूक का होता है, रवैयों का होता है। फरमाया कि हर नेकी, हर अच्छा काम, हर भलाई ये सदका है, और ये भी सदका है कि तुम अपने भाई से खंदा पेशानी से मिलो। अब्दुल्ला इब्ने मुबारक रहमतुल्लाह अलैह से किसी ने पूछा अच्छे अखलाक, अच्छे अखलाक हम सुनते हैं तो अच्छे अखलाक हैं क्या? तो उन्होंने फरमाया कि लोगों के साथ अच्छा बर्ताव करना और दूसरों की तकलीफ से पहुंचाने से बचना, खंदा पेशानी। हुजूर ने फरमाया जो लोग अपने मालों के जरिए से ये ताकत इस्तेआत नहीं रखते कि लोगों के साथ भलाई करें, तो इतना तो रखते हैं यसाहुम मिनकुम बस्तुल वजही व हुस्नुल खुल्क, तो इतना तो कर सकते हैं कि खंदा पेशानी से मिले, अच्छे अंदाज में मिले, अच्छे रवैयों से मिले। हमारे दीन में मुस्कुराने पर भी सदका है। हदीस में आता है तबस्सुमु अला वजही अखी का लका सदका। तुम जब अपने भाई के सामने मुस्कुरा के मिलते हो इस पर भी तुमको सदके का अजर मिलता है। मुस्कुराना ये हुजूर की सुन्नत है। अल्लाह हम सबको ये चीज नसीब फरमा दे। आप यकीन जानिए बड़े बड़े मसले हल हो सकते हैं इससे। इस तुरश रोई की वजह से बदगुमानियां पैदा होते हैं, इसके दिल में कुछ है इसलिए मुझसे ये ऐसे मिल रहा है। और खामखा की और बदगुमानियां, देखिए दो, हर सबसे बड़ा है बदजबानी और बदगुमानी है। बदजबानी, बदगुमानी, अल्लाह हमें इस बीमारी से बचा ले। इसने हमारे खानदानों को, हमारे एक मर्तबा जब बदगुमानी दिल में आ गई फिर सामने वाले की हर खूबी बुरी लगती है। अजीब, ये बातें हमारे घरों में कोई बताने वाला नहीं है, कोई सुनाने वाला नहीं है। हुजूर की ये सुन्नतें ये कामयाबियों की चाबियां हैं। किसी ने कहा कि कामयाब लोग अपने चेहरे पे
दो चीजें रखते हैं, एक खामोशी, दूसरे मुस्कुराहट। खामोशी मसाइल से दूर रहने के लिए। कभी अर्ज करूंगा इंशाल्लाह, अल्लाह मुझे भी तौफीक अता फरमा दे, अल्लाह हमें तौफीक अता फरमा दे, हम अपने हजारों मसले खत्म कर सकते हैं इस खामोशी की वजह से। चुप रह जाना, नजरअंदाज कर देना, अनजान बन जाना, ये हमारे नबी का मिजाज था। काश कि हमें हम ये पढ़ते, काश कि ऐसे नमूने बनकर हम दिखाते। हर चीज को महसूस करना, उसको अपनी जबान पे लाना। दुनिया जिंदगी थोड़ी है भाई, लड़ने के लिए थोड़ी अल्लाह ने दी है। खुश रहो, खुश रहने दो। तो कामयाब लोग अपने चेहरे पे दो चीजें रखते हैं, एक जबान की खामोशी मसाइल से दूर रहने के लिए, और मुस्कुराहट उलझे हुए मसलों को हल करने के लिए। मुस्कुराते जाइए, आगे बढ़ते जाइए, वरना एक ही जगह खड़े रह जाएंगे। पानी भी अगर एक जगह खड़ा रह जाए गदला हो जाता है। बड़ी चाबी खास तौर से, यह बड़े जर्फ की बात है, जो अच्छे नहीं लगते उनके साथ भी मुस्कुराना। एक हमारे अल्लाह बहुत बड़े अल्लाह वाले गुजरे, उन्होंने किताब लिखी, जो तुम मुस्कुराओ तो सब मुस्कुराए। जो तुम मुस्कुराओ, शेख रजीउद्दीन साहब रहमतुल्लाह अलैह कराची के बहुत बड़े अल्लाह वाले, बहुत बड़े बुजुर्ग थे, उन्होंने किताब लिखी, जो तुम मुस्कुराओ तो सब मुस्कुराए। फारसी के अंदर मकूला है, अफसुर्द दिल अफसुर्द कुनद अंजुमनेरा। गमजदा दिल महफिलों को गमजदा कर देते हैं, गमजदा चेहरे, हर वक्त अपने दुख का एहसास, ये दलील है कि हमारा दिल नाशुक्री से भरा हुआ है। अफसुर्दा रहना, अल्लाहु अकबर, अफसुर्दा रहना, हर वक्त गमजदा रहना, टेंशन में रहना, हर वक्त माथे पे बल, ये दलील है कि हमारा दिल नाशुक्रियों से भरा हुआ है। अल्लाह हम सबको नसीब फरमा दे। एक छोटी सी हिकायत है, एक खातून, एक छोटी सी बच्ची गुर्बत के मारे बाजारों में रुमाल बेचती थी। उसने देखा कि एक औरत गमजदा खड़ी हुई है, अफसरदा दिल खड़ी हुई है, परेशान है। बच्ची ने उसकी परेशानी को महसूस किया, बच्ची ने उसको मुखातब किया तो देखा उसकी आंखों से आंसू टपक रहे हैं। बच्ची रुमाल बेचती थी, बच्ची मुस्कुराई और मुस्कुराते हुए एक रुमाल उसकी तरफ बढ़ा दिया और आगे चली गई, पैसों का मुतालबा भी नहीं किया, और आगे जाके एक मर्तबा और मुस्कुरा दी। अल्लाह, इन मुस्कुराहटों के अंदर अल्लाह ने कितनी तासीर रखी है हम तसव्वुर नहीं कर सकते। अब क्या हुआ, वो जब आगे चली गई, इसके दिल का हुवार ही खत्म हो गया। इसने फौरन मैसेज किया अपने शौहर को कि आप मुझे माफ कर दीजिए, आपके हक में मुझसे हक तलफी हुई, मैं माजरत खाऊं। शौहर खुद गमजदा बैठा हुआ था किसी होटल में, जब उसके सामने ये मैसेज आया, शौहर एकदम खिल उठा, इंतजार में था कि हमारे घर की ये खिंचाव की फिजा खत्म हो जाए। उसने खुशी में वेटर को इनाम दे दिया बड़ा, वेटर भी खुश हो गया। खुश होते ही वेटर गया, एक खातून मिठाई बेचा करती थी बुढ़िया, उसके पास पहुंचा, उससे मिठाई खरीदी और खुशी खुशी के अंदर उसने उसको कुछ ज्यादा पैसे दे दिए। बुढ़िया इतनी खुश हो गई कि बुढ़िया उठी और ये सोचने लगी, आज मैं घर के अंदर गोश्त लेके जाऊंगी और अपनी पोती को खिलाऊंगी। जब घर में गई तो दाखिल होने वाली पोती वही थी, वही बच्ची जो रुमाल बेचती थी। वाकई अगर हम अभी, पिछले हफ्ते की बात है कि मैंने ये जमा किया, हुजूर अलैहि सलातो वस्सलाम का मिजाज मुस्कुराने में क्या था, आप हैरान होंगे। मैं अभी आपके सामने ये रखता हूं, हुजूर अलैहि सलातो वस्सलाम की कौली तालीमात भी थी, खंदा पेशानी, मुस्कुराओ, लोगों से अच्छे रवैयों से मिलो। अब आपका मिजाज क्या था, शमाइल की किताबें जिसमें आपके हुलिये, आपका मिजाज, आपकी आदतें होती हैं, उसमें लिखा हुआ है, हजरत एक सहाबी फरमाते हैं, मा रअयतु अहदन अक्थर तबस्सुमन मिन रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम
मैंने हुजूर से ज्यादा किसी को मुस्कुराने वाला नहीं देखा, इतना मुस्कुराते थे। एक सहाबी हजरत जरीर रजी अल्लाह तआला ने अपनी कौम के सरदार थे, आखिर में मुसलमान हुए, फरमाते हैं कि मैं जब भी हुजूर अलैहिस्सलात वस्सलाम के पास गया, दो बातें बताते हैं, एक तो कभी रुकावट नहीं थी कि किसी ने कहा अभी नहीं, अभी साहब आराम कर रहे हैं, अभी नहीं अभी नहीं, नहीं बेधड़क। और दूसरी चीज, वला रानी मुंज असलम तो इल्ला तबस्समा, जब से मुसलमान हुआ उसके बाद से जब भी मैं हुजूर से मिला तो मैं हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुझे देख के मुस्कुरा दे। हदीसे सुना रहा हूं। और हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम एक मर्तबा फजर की नमाज है, मस्जिदें मदीने में और भी मसाजिद थी, और गांव देहात की जिंदगी जिसने देखी इतना आसान नहीं होता, तो साहब अपने अपने इलाके में भी नमाज पढ़ लिया करते होंगे। एक मर्तबा सहाबा फजर की नमाज में मस्जिद नबवी आ गए। उन्होंने यह सुना था कि बहरेन से कुछ जिजिए का माल आ रहा है, तो सुबह सुबह की नमाज में मस्जिद में पहुंच गए। खिलाफ मामूल जब हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको देखा तो फतबस्सम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हीन रआहुम, आप देखते ही मुस्कुरा दिए, आप देखते ही उनको मुस्कुरा दिए। बड़े बड़े मसले हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुस्कुरा देना। एक मर्तबा मदीने मुनव्वरा में कहत पड़ गया, बारिशें नहीं हो रही, हुजूर खुतबा दे रहे हैं, एक सहाबी आते हैं, एक देह आते हैं और कहते हैं या रसूल अल्लाह बारिशें रुक गई हैं, जानवर मर रहे हैं, परेशानियां हैं, दुआ कर दीजिए। आप हाथ उठाते हैं, मूसलाधार बारिश होती, इतनी बारिश अगले हफ्ते तक मुसलसल बारिश बारिश बारिश। अगले हफ्ते ही वही सहाबी दोबारा आते हैं, या रसूल अल्लाह बारिशें बहुत हो गई, नाले बह गए, रास्ते बंद हो गए, इमारतें मुनहदिम हो गई, दुआ कर दें। फतबस्सम रसूलुल्लाह, हुजूर मुस्कुरा देते, बात बात पे मुस्कुराना। ताइफ फतह मक्का हुआ, फतह मक्का के बाद हुनैन है, हुनैन के बाद ताइफ है, ताइफ का मुहासरा बड़ा तवील हो गया और किला फतह नहीं हो रहा था। हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने सहाबा से यह फरमाया, इन्ना काफिलून गदन इंशाअल्लाह, ऐसा करते हैं कल वापसी करते हैं। सहाबा जिन्होंने मक्का फतह किया है, हुनैन को फतह किया है, बड़ी ओहद बदर, ये कैसे कि हम फतह के बगैर चले जाएं, दिल में नहीं आई बात। हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम का मिजाज ऑर्डर वाला, इंशाल्लाह किसी मौके पर अर्ज करूंगा, अल्लाह ताला हमें इसका तज़किरा करेंगे, अल्लाह हमें ये मिजाज देंगे, अल्लाह हमें ये मिजाज दे दे। तो अल्लाह के नबी का मिजाज नहीं था ऑर्डर बस मनवाना, मातहतों पे मुसल्लत हो जाना, ये नहीं था। तो अल्लाह के नबी ने कहा ठीक है, आप लड़ना चाहते हैं लड़े। अगले दिन जब मुसलमान लड़े तो चूंकि वो लोग किले के अंदर थे तो नीचे वालों को काफी नुकसान हुआ, ऊपर से वो तीर भी बरसाते थे। तो अगले दिन फिर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यही जुमला दोहराया, इन्ना भाई ऐसा करते हैं वापसी करते हैं। अब सारे सहाबा तैयार हो गए, फतबस्समन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हुजूर मुस्कुरा दी। हम होते तो एक जोरदार किस्म का ताना मारते, कल जब मैं कह रहा था तो समझ में नहीं आ रही थी, कल जब मैं समझा रहा था तो समझ में नहीं आ रही थी, आज जब नुकसान हुआ तो समझ में आ गई, नहीं। फतबस्समन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हुजूर अलैहि सलाम मुस्कुरा दिए। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह अपना वाकया सुनाते हैं, सख्त भूख का आलम है, एक मर्तबा मैं सख्त भूख लगी, मैं रास्ते में बैठ गया, अबू बकर रज़ी अल्लाह गुजरे, मैं बहाने से उनसे कुरान की किसी आयत का मजमून पूछने लगा, कुरान की इस आयत का क्या मतलब है। जहन में यही था कि सहाबा मेहमान नवाज हैं, अबू बकर मुझे घर ले जाएंगे, फाका है, कुछ खिलाएंगे। अबू बकर का जहन उस तरफ नहीं गया,
आपने आयत का जवाब दे दिया, खुद चले गए। उमर रज़ी अल्लाह गुजरे, अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ने उनसे भी सवाल किया, उन्होंने भी कुरान की आयत समझा दी, आगे चले गए। फिर हुजूर गुजरे, हजरत अबू बकर अबू हुरैरा फरमाते हैं, फतबस्समा हीना रआनी वअरफ मा फी नफ्सी वमा फी वजही, मुझे देखते ही मुस्कुरा दिए और मेरे दिल का हाल पहचान गए कि मसला आयत का नहीं है, मसला भूख का है, और मुझे अपने साथ ले गए। एक खातून हुजूर अलैहिस्सलाम के पास आई, हजरत रिफा की बीवी थी, उन्होंने तलाक दे दी थी, उन्होंने अब्दुर्रहमान बिन जुबैर से निकाह किया, तो अपने नए शोहर की शिकायत लेके आई और अजीब अंदाज में उन्होंने शिकायत की। फतबस्समा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हुजूर उनकी शिकायत सुन के मुस्कुरा दिए। सहाबा हुजूर अलैहिस्सलाम का मिजाज ये बताते हैं कि हुजूर अलैहिस्सलाम जब मजलिस में बैठते थे तो हम हुजूर को निगाह उठा के नहीं देखते थे, सिवाय हजरत अबू बकर के और हजरत उमर के। ये अदब था, ये तहजीब थी, आंखों से आंख नहीं मिलाते थे, सिवाय अबू बकर के और उमर के रजी अल्लाह तआला। लेकिन क्या लिखा है, वयतबस्समानी इलैही वयतबस्समो इलैहिमा, हुजूर उन दोनों को देख के मुस्कुराते, वो दोनों हुजूर को देख के मुस्कुराते। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मरज़ुल वफात है, आप घर में हैं, हिम्मत नहीं है। अबू बकर रज़ी को हुक्म दे दिया है कि मुरू अबा बकरिन फलयुसल्ली बिन्नास, अबू बकर मस्जिद में नमाज पढ़ाए। फजर के वक्त हुजूर अलैहिस्सलाम, ऐसे इस तरफ घर था आपके, फजर के वक्त हुजूर अलैहिस्सलाम ने घर का पर्दा हटाया। सहाबा जो कई दिन से हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बीमारी से बहुत मगमूम, बहुत गमजदा, परेशान थे, उन्होंने देखा तो क्या महसूस किया कि हुजूर अलैहिस्सलाम हंस रहे, मुस्कुरा रहे। पर्दा हटाया और हुजूर मुस्कुरा रहे हैं, अपने सहाबा को सफ में खड़ा देखकर मुस्कुरा दिए। एक सहाबी ने ख्वाब देखा, अजीब ख्वाब देखा। ख्वाब क्या देखा उन्होंने कि मैंने ख्वाब में देखा कि किसी ने मेरी सर पे मारा, मेरी गर्दन। ये हदीस के, ये मैं सारे वाक्य आपको हदीस के सुना रहा हूं और मैंने मुख्तसर किया, आप जमा करें तो पूरी किताब इसके ऊपर बन सकती है। हुजूर की मुस्कुराहटें, हुजूर का हंसना, हुजूर की खंदा पेशानियां। एक सहाबी ने ख्वाब देखा और ख्वाब में क्या देखा कि मेरा सर वतन से जुदा हो गया और मेरा सर, जैसे मैं अपनी ताबीर में अर्ज कर रहा हूं, जैसे फुटबॉल ऐसे होती है तो मेरा सर ऐसे ऐसे दौड़ रहा है, आगे लुढ़क रहा है। फतबस्समा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हुजूर उनका ये ख्वाब देख के मुस्कुरा गए और फरमाया, शैतान खेलता है तुम्हारे इस तरह ख्वाबों में, जब किसी के सामने इस तरह का ख्वाब हो तो वो बयान ना करे। इंशाल्लाह आगे भी कुछ अर्ज करूंगा, अल्लाह ताला हमें हुजूर की सुन्नत पे अमल करने की तौफीक अता फरमाए। घर में दाखिल होते मुस्कुराते, बीवियां मुस्कुराने लग जाएं मसले हल हो जाएं, सासें मुस्कुराने लग जाएं मसले हल हो जाएं, बहन भाई एक दूसरे की मुलाकात में मुस्कुराने लग जाएं मसले हल हो जाएं। मुस्कुराहट हो, दिल की सफाइयां हो, आगे इंशाल्लाह अर्ज करूंगा। अल्लाह ताला मुझे भी हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इस सुन्नत पे अमल की तौफीक अता फरमा दे। अल्लाह की कसम, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हर सुन्नत में कामयाबी है, हर सुन्नत में काम है। आज क्यों हम अपने ताल्लुकात में नाकाम हैं, बेटों को मुस्कुराना नहीं आता, बीवियों को मुस्कुराना नहीं आता, सासों को मुस्कुराना नहीं आता। एक तनाव है, सब कुछ मौजूद होके भी कुछ नहीं है, तनाव है, खिंचाव है, एक दिल भरा हुआ है, खुशियां नहीं है। मुस्कुराना शुरू करें, खंदा पेशानी शुरू करें, मुसलमान को खुश करना शुरू करें, अच्छे रवैयों से मिलना शुरू करें। ये मिनटों में ये मसले अल्लाह पाक हमारे हल फरमा देंगे। खुद हम महसूस करते हैं कि जो लोग मुस्कुरा के मिलते हैं, दिल चाहता है उनके पास जाने के, दिल चाहता है उनके पास बैठने को। अल्लाह ताला मुझे भी तौफीक अता फरमा दे, आपको भी तौफीक अता फरमाए। ये हमारा दीन है, इतना खूबसूरत दीन है, और ये सिखाना है बच्चों को, डिग्रियां नहीं पकड़ानी है। बच्चियों को डिग्रियां पकड़ा पकड़ा के इतना बोझल कर दिया और तलाकें हैं कि खत्म नहीं हो रही।
बच्चियों को मुस्कुराना सिखाएं, खंदा पेशानियां सिखाएं, मसाइल में खामोश रहना सिखाएं, बच्चों को सिखाएं, ताल्लुकात इंशाल्लाह अच्छे रहेंगे, जिंदगी खूबसूरत होगी। बड़ी चीज पैसा नहीं है, लोगों से कैसे मिलना जुलना है इसको सीखने की चीज है। अल्लाह हम सबको अमल की तौफीक अता